मिलिए मेरे नए बिजली के बिल, इस पपी से। इसका काम बस एक ही है, सारा दिन यहाँ वहाँ कूदना और सबको थकाना। छत हो या बिस्तर, इसकी एनर्जी का कोई एंड ही नहीं है भाई। रेड स्टूल देखा नहीं कि एक्रोबैटिक्स शुरू। जिम ज्वाइन करने की क्या जरूरत है। और जब हम थक जाते हैं तब इसका असली गेम शुरू होता है। ये टेल देखो, इससे बड़ा स्ट्रेस बस्टर और क्या हो सकता है। क्यों कहना?